तो और भाई क्या हाल चाल, कैसे हो आप सभी लोग। मेरा नाम है अविनाश, आप देख रहे हो अविनाश प्रोडक्शन। तो यार वीक 2 के मिशन जो आ चुके हैं उनके ऊपर ऑलरेडी मैंने 3-4 के ऊपर वीडियो बना के डाल दिए और ये एक और वीडियो मैं डाल रहा हूँ बना के। तो यार कौन सा मिशन है आप देख सकते हो इस मिशन को, किल 3 एनिमी विद अ पिस्टल। तो यार 3 बंदों को पिस्टल से किल करना बहुत ही आसान है, बहुत ही ज़्यादा आसान है पिस्टल से किल करना बंदों। बिकॉज यार आजकल तो स्कॉर्पियन भी आ गई है, बहुत ही बेहतरीन गन है जो कि आप एक ही बारी में आप 2-3 बंदे किल कर सकते हो स्कॉर्पियन से, ठीक है। तो यार बहुत ज़्यादा आसान है। उससे पहले यार मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपको 2 ट्रिक जो कि यार बहुत ही आसान है, आप इसका यूज़ करके मतलब किल कर दोगे 3 एनिमी को, ठीक है, वो भी पिस्टल के साथ। तो यार उससे पहले आपको करना क्या है, वो नीचे लाल वाला बटन दे रखा होगा उसको दबा दो और यार प्रेस कर दें उस बेल आइकन को, ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। और साथ ही यार लाइक भी कर देना इस वीडियो को, थम्स अप छोड़ के जाओ वीडियो पे, ठीक है। तो यार अब मैं बताता हूँ आपको किस तरीके से 3 एनिमी को किल करना है। सबसे पहले यार एक पहली ट्रिक है, आप ऐसा कर सकते हो, अगर कोई सा भी मैच खेलते हो एशिया में भी खेलते हो, तो यार आपको करना क्या, अगर आप सोलो में खेल रहे हो, सोलो में नहीं डुओ में खेल रहे हो, तो यार एक काम कर सकते हो आप, अगर आप एनिमी को नॉक वगैरह करके या फिर स्क्वाड में खेलते हो, पहले यार आप एनिमी को अपनी एसॉल्ट राइफल या किसी भी गन से आप उसको नॉक कर सकते हो। उसके बाद यार आप अगर आप पिस्टल से मारते हो उसे बाद में किल कर देते हो, तो यार आपका पिस्टल से काउंट हो जाएगा, ठीक है। तो यार ये बहुत ही सिंपल सी ट्रिक थी जिसका आप यूज़ करके किसी भी मैप में या फिर किसी भी जगह पे किसी में भी काम कर सकते हो, ठीक है। तो यार इसमें ऐसा खास कुछ लिखा नहीं है कि आपको मतलब आर्केड में नहीं करना, तो यार आप आर्केड में भी ट्राई करके देख सकते हो, ठीक है, आपका हो जाएगा कंप्लीट, ठीक है। तो यार दूसरी ट्रिक है जो जिसको मैं यूज़ कर रहा हूँ, वो ये है कि यार मैं सिर्फ अपना हमेशा क्या करता हूँ यार, मैं अपना सर्वर चेंज कर लेता हूँ, उसके बाद मैच लगा देता हूँ बहुत ही आसानी से। उसमें ऐसा आता होता है, मैंने लगा दिया इस टाइम पे सैनोक, और मतलब सैनोक को खेल रहा हूँ मैं। सैनोक में यार मैंने सर्वर चेंज किया था और मैं सोलो खेल रहा हूँ, जिसमें यार मेरे को बॉटों की लॉबी देखने के लिए मिली थी। तो यार मैं आप करना क्या वाला हूँ, तो सिंपल सा आपको मतलब गन उठाऊंगा और नॉक वगैरह नहीं करूंगा, सीधा पिस्टल से अगर बॉट मारने हो तो यार पिस्टल से आप आसानी से किल कर सकते हो बॉटों को, ठीक है। तो यार मैं करना है क्या वाला हूँ, बस यही करने वाला हूँ। बस यार मैं आपको नीचे जाके दिखा देता हूँ 3 बंदे किल करके पिस्टल से, ठीक है। तो यार जैसे कि आप सभी लोगों ने देख लिया होगा, मैंने 3 एनिमी को मतलब जो 3 एनिमी थे वो भी पिस्टल से किल कर दिए, जो कि यार सर्वर चेंज करके करे हैं, ठीक है। तो यार आप भी इस ट्रिक का यूज़ कर सकते हो, बहुत ही आसान ट्रिक है। आप सर्वर चेंज करिए, जैसे बोटो की लॉबी आए आप उसको मैच को कंप्लीट करिए। कंप्लीट किया, जब तक आप 3 बंदों को किल नहीं कर दे दे आप पिस्टल से, तब तक मत आइए मैच को छोड़ के, ठीक है। तो यार 3 बंदों को बहुत ही आसान है। अगर आप डुओ भी खेलते हो या फिर स्क्वाड में भी खेलते हो, तो यार मतलब बॉटों को भी नॉक करके उसके बाद पिस्टल से किल कर सकते हो। अगर नहीं हो पा रहा आपसे तो ठीक है यार, बहुत ही सिंपल सा। अगर आपको होपफुली यार वीडियो आपके बहुत काम की है, अगर आप पे नहीं हो पा रहा तो यार इस वीडियो को देख के आप ज़रूर कर पाओगे, ठीक है। तो यार बस इतना ही था इस वीडियो में। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार लाइक भी कर देना, और साथ ही मैंने और भी वीडियो बना के डाल रखे हैं, उनको भी जाके देख लीजिए। मिशंस के ऊपर मैंने ऑलरेडी 2-3 वीडियो बना के डाल दिए हैं, उनको भी देख लेना। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो नीचे लाल वाला बटन दे रखा है राइट साइड पे, उसको दबा दो और वो प्रेस कर देना बेल आइकन को, ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। मिलते अपने नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, क्या धन्यवाद, बड़ा बाय काम बाय। है।